are doing our communication series. So in the continuation of that series, today we are going to learn about the some disadvantages of upward communication. So here I begin. So these are some disadvantages of upward communication, as you can see in your screen. And the very first one is distortion of information. See, जैसे हम डिस्कस कर रहे थे लास्ट वीडियो में कि हमने एडवांटेजेस बहुत सारे देखे थे अपवर्ड कम्युनिकेशन के, तो उसी तरीके से बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी होते हैं. तो जैसे हम पहले बता चुके हैं कि किसी भी आप चैनल को यूज़ कर रहे हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, तो अगर आप उसका एक्सेस यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली उसके प्रॉज एंड कॉन्स आपके सामने आएंगे, राइट. तो यहाँ पर जो डिसएडवांटेज है, मेजर डिसएडवांटेज है अपवर्ड कम्युनिकेशन का, कि डिस्टॉर्शन ऑफ इंफॉर्मेशन, कि इंफॉर्मेशन बहुत जल्दी और तेजी से डिस्टॉर्ट हो जाती है. सो द मीनिंग ऑफ डिस्टॉर्शन मींस द चेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, राइट. मींस इन द अपवर्ड कम्युनिकेशन देयर विल बी टू मच हायरार्की to reach the information to the superior level of authority, right? Then there is the possibility that the information get distorted. So if you are using upward communication in an excessive way, as well as there are lots of hierarchy to be followed, to be communicated to the superior, then definitely there is the possibility that your information might get be distorted. Right, your information get changed. If the information get changed, then definitely there will be a lot of misunderstanding and miscalculations, right. And if there will be misunderstanding and miscalculation, so these will be counted as barrier. And if there will be the barrier in your channels of communication, then the communication process doesn't get complete, right. So we can say that a distortion of information is the disadvantage of upward communication only when we are using upward channel not in a proper way, right. So the next one is non-cooperative attitude of subordinates, right. So the major reason that upward communication get failed is also because of the non-cooperative attitudes of the subordinate. Here subordinates become very much obstinate in nature, right. They become obstinate as well as hesitant. It depends on the atmosphere of the organization, right. So it also affect the upward channels. It also affect the upward communication. कि अगर आपके जो भी subordinate हैं वो बिल्कुल भी supportive nature के नहीं हैं, वो initiate ही नहीं करना चाहते conversation को, अपनी बात पहुंचाना ही नहीं चाहते अपने superiors तक, as well as they are very much we can call they are very much hesitant. They do not want to participate in the communication if the superior is giving you that atmosphere, right. So this can be the reason of upward communication, or we can call the disadvantage of upward communication. Third one is the delay. So here delay means ki aapka jitna bhi information hai usme हो सकता है कि देरी हो जाए, या राइट टाइम पर राइट इंफॉर्मेशन अपवर्ड चैनल के थ्रू सुपीरियर तक ना पहुंचे. तो इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं. उनमें से एक रीज़न हो सकता है कि इंफॉर्मेशन डिस्टॉर्ट हो गई. दूसरा रीज़न हो सकता है कि आपके अपवर्ड चैनल में बहुत सारे स्टेप्स हैं जिससे एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को ऊपर तक पहुंचना है, और उन स्टेप्स को पार करने में बहुत सारे बैरियर्स आ रहे हैं. तो ऑब्वियसली इंफॉर्मेशन डिले हो जाएगी. अगर इंफॉर्मेशन डिले हो जाएगी और राइट टाइम पर राइट इंफॉर्मेशन राइट पर्सन तक नहीं पहुंचती है, तो उस इंफॉर्मेशन का कोई भी वैल्यू नहीं रह जाएगा इन फ्यूचर. तो अगर ऐसा होता है तो ये ऐसा काउंट किया जाएगा डिसएडवांटेज किसका, अपवर्ड कम्युनिकेशन का, राइट. एंड द नेक्स्ट पॉइंट इज सबॉर्डिनेट्स आर रिलेक्टेंट. सो हेयर इन द डिसएडवांटेज ऑफ अपवर्ड कम्युनिकेशन वी काउंट द रिलेक्टेंसी ऑफ द सबॉर्डिनेट. सो द रिलेक्टेंसी मीन्स अनिच्छा, मीन्स या दे आर लीस्ट इंटरेस्टेड टू पार्टिसिपेट, दे आर लीस्ट इंटरेस्टेड टू इंटरैक्ट, दे आर लीस्ट इंटरेस्टेड टू टेक देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, राइट. मीन्स दे आर वेरी, देयर नेचर इज वेरी मच रिस्ट्रिक्टेड, दे आर नॉट वेरी मच फ्लेक्सिबल इन देयर ऑर्गेनाइजेशन. दे
really do not want to participate, they do not want to contribute in the growth of the organization, right? So here the reluctancy of the subordinate interrupt the upward channels of communication, so it will be counted as the disadvantage, right? And the last one is supervisor's negligence. As you have seen right now that there are so many upward communication, the disadvantages of upward communication are related to the about the subordinates, means the reluctancy of the subordinate, the non-cooperative attitude of the subordinate. It can be the reason, but the other reason, or we can call the major part of the reason, might be of supervisor's negligence, means the जो वहाँ पर सुपीरियर हैं अगर वो क्या कर रहे हैं, नेगलेक्ट कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा अपनी सबॉर्डिनेट की बातों को अनहर्ड कर रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, तो इससे भी आपके सबॉर्डिनेट का मॉरल डाउन होगा, वो दोबारा कोशिश भी नहीं करेंगे आपको अपनी बात पहुंचाने के लिए. तो ये बहुत सारे रीज़न हैं कि जिससे आपका अपर कम्युनिकेशन या अपर चैनल फेल हो जाता है. ठीक है, तो इसमें ये काउंट होता है कि सुपरवाइजर की निग्लिजेंस से. अब ये इतने सारे हम प्रॉज एंड कॉन्स पढ़ रहे हैं, तो इन प्रॉज स्पेशली कॉन्स को किस तरीके से दूर किया जा सकता है, और हम इस तरीके से कह सकते हैं कि अपवर्ड कम्युनिकेशन के बेटरमेंट के लिए क्या कर सकते हैं. तो ऑब्वियसली हमें कोशिश करनी पड़ेगी कि अपवर्ड चैनल ऑफ कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, अपवर्ड चैनल ऑफ कम्युनिकेशन में बहुत सारे स्टेप्स ऑफ हायरार्की ना हो. अगर हो तो उसमें इस तरीके का एटमॉस्फेयर क्रिएट करके दिया जाए कि कोई भी इंफॉर्मेशन डिस्टॉर्ट ना हो, डिले ना हो, राइट राइट टाइम पे राइट इंफॉर्मेशन राइट पर्सन तक पहुंचना एश्योर करना पड़ेगा. सो दीज आर द सम रीजंस दैट अपवर्ड कम्युनिकेशन गेट फेल्ड, राइट. आई होप इट इज क्लियर टू एवरीवन. लेट्स मूव टू वन एग्जांपल ऑफ अपवर्ड कम्युनिकेशन. So as you can see in this flow chart, this is a very good example of upward communication. As you know, the flow of upward communication is from the subordinate to the superior. So subordinate here is workers, then after the production supervisor, then assistant production manager, then the last one is the production manager. अगर इसी में हम देखें कि worker को अपनी बात production manager तक पहुंचानी है, तो उसको इतने steps of hierarchy को कंप्लीट करके अपनी बात उसको यहाँ तक पहुँचानी. तो हो सकता है कि इसमें बहुत सारे बैरियर्स आ जाएं, इंफॉर्मेशन डिस्टॉर्ट हो जाए, या वर्कर्स वहाँ डायरेक्ट अगर कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा है, अगर उसको एक ऐसा एटमॉस्फेयर या ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं दी है कि वो डायरेक्ट जो वर्कर्स हैं प्रोडक्शन मैनेजर से कॉन्टैक्ट कर सकें, बात कर सकें या फीडबैक दे सकें, तो डेफिनेटली इतने सारे स्टेप्स ऑफ हायरार्की को कंप्लीट करने के लिए उसे बहुत सारी दिक्कतें आ भी सकती हैं और नहीं भी आ सकती हैं. इट डिपेंड्स, और वी कैन कॉल वेरी टू ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन, राइट. सो दिस इज द एग्जांपल ऑफ अपवर्ड कम्युनिकेशन. आई होप इट इज क्लियर टू एवरीवन. सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेक्चर. थैंक यू सो मच फॉर योर लिसनिंग.